हेलो एवरीवन, वेलकम टू स्टडी मित्रा रैंकर्स। आज हम जनवरी 2026 के इम्पॉर्टेंट डेज और थीम को कवर करेंगे। इसी तरह मैंने आपके लिए और भी मंथ के वीडियो बनाई हूँ जिसमें इम्पॉर्टेंट MCQ हैं। तो डेली अपडेट के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर बेल बटन को क्लिक करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, सावित्री बाई फुले की 194 जयंती पर उन्हें भारत की पहली महिला शिक्षक के रूप में याद किया गया। उनकी जयंती किस दिन मनाई जाती है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, 3 जनवरी को। उनका जन्म 3 जनवरी 1831 को महाराष्ट्र के सतारा में हुआ था और वे पहली महिला शिक्षिका थी। आधुनिक नारीवाद की अग्रदूत भी इन्हें माना जाता है। इन्होंने अपने पति ज्योतिराव फुले के साथ मिलकर 1848 में पुणे के भिड़ेवाड़ा में लड़कियों के लिए भारत का पहला विद्यालय स्थापित किया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पक्षी दिवस नेशनल बर्ड डे 2026 हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 5 जनवरी को। और इसका थीम है उड़ान भरता पक्षी गति में कविता है। अ बर्ड इज फ्लाइट इज ए पोएट्री इन मोशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व ब्रेल दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 4 जनवरी को। और ब्रेल लिपि का आविष्कार करने वाले जो शिक्षक हैं वो लुई ब्रेल। इन्हीं की जयंती पर जिनका जन्म 4 जनवरी 1809 को फ्रांस में हुआ था और इन्हीं की स्मृति में 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। और 2026 का थीम है फ्रॉम टच टू एम्पावरमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युद्ध अनाथों का विश्व दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। इस दिवस की शुरुआत फ्रांस के एक संगठन SOS इन्फेंट्स इन डेट्रेस द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रवासी भारतीय दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 9 जनवरी को। इसी दिन 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व हिंदी दिवस वैश्विक स्तर पर किस दिन मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 10 जनवरी को। और पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने वर्ष 2006 में आधिकारिक तौर पर हर साल 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाने के रूप में घोषणा की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद की 164वीं जयंती के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय युवा दिवस नेशनल यूथ डे 2026 कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 12 जनवरी को। और इसका थीम है इस वर्ष का आधिकारिक विषय स्वयं को जगाएं, दुनिया को प्रभावित करें रखा गया है। तो अभी जितने भी रिसेंट एग्ज़ाम्स हो रहे हैं उसमें अब क्वेश्चंस कितना जयंती हुआ है वो ज़्यादातर पूछा जा रहा है। जैसे कि पूछा जाएगा स्वामी विवेकानंद की कितनीवीं जयंती 2026 में मनाया गया, तो हम आंसर हो जाएगा 164वीं जयंती। तो इस तरह से क्वेश्चंस आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 15 जनवरी को। 15 जनवरी 2026 को ये 78वां सेना दिवस मनाया गया। और ये जो सेना दिवस परेड है वो राजस्थान के जयपुर में आयोजित किया गया। और 2026 की थीम है नेटवर्किंग और डाटा केंद्रितता का वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में स्टार्टअप संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस नेशनल स्टार्टअप डे 2026 कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 16 जनवरी को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्ष 2022 में 16 जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाने की घोषणा की थी। और इसका थीम है स्टार्टअप इंडिया के 1 दशक, भारत के लिए निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय ने हाल ही में अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है जो उनके राज्य का दर्जा मिलने के 54 वर्ष पूरे होने का प्रतीक है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, 54वां स्थापना दिवस मनाया है। और इनका जो स्थापना दिवस है 21 जनवरी 1972। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती के उपलक्ष्य में पराक्रम दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 23 जनवरी को। और ये कितनावा जयंती था? 129वीं जयंती मनाई गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बालिका दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 24 जनवरी को।
इस विशेष दिन को मनाने की शुरुआत 2008 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 24 जनवरी को। पहला अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 24 जनवरी 2019 को मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2026 कब मनाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 25 जनवरी को। और इसका थीम है मेरा भारत मेरा वोट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 2026 नेशनल टूरिज्म डे का आयोजन किस तिथि को किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 25 जनवरी को। और इस साल की जो थीम है इसका ये है ग्रामीण और समुदाय केंद्रित पर्यटन, और ये शुरुआत किया गया था 1982 से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में 77वें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि के रूप में किन 2 यूरोपीय संघ के शीर्ष नेताओं को आमंत्रित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एंटोनियो कोस्टा और उर्सुला वान डेर लियन। और इसका थीम है स्वतंत्रता का मंत्र वंदे मातरम और समृद्धि का मंत्र आत्मनिर्भर भारत। ये गणतंत्र दिवस का इस बार का थीम है। और गणतंत्र दिवस के परेड में कुछ झांकियाँ, जिसमें विजेता प्रथम पुरस्कार मिला है महाराष्ट्र, जिसका थीम था आत्मनिर्भरता का प्रतीक गणेश उत्सव। द्वितीय पुरस्कार मिला है जम्मू कश्मीर को, इसका थीम था हस्तशिल्प और लोक नृत्य। तीसरा पुरस्कार केरल को, जिसका थीम था वाटर मेट्रो और 100% डिजिटल साक्षरता। केंद्रीय विभागों में सर्वश्रेष्ठ किसे मिला है? तो संस्कृति मंत्रालय को, थीम वंदे मातरम राष्ट्र की अंतरात्मा। लोकप्रिय पसंद पॉपुलर चॉइस है ऑनलाइन वोटिंग के आधार पर गुजरात की झांकी, इसका थीम था स्वतंत्रता का मंत्र वंदे मातरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 26 जनवरी को। 1953 में इसकी शुरुआत किया गया था विश्व सीमा शुल्क संगठन के द्वारा, और 2026 की थीम है सतर्कता और प्रतिबद्धता के माध्यम से समाज की रक्षा करने वाला सीमा शुल्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय भौगोलिक दिवस नेशनल ज्योग्राफिक डे 2026 हर साल किस दिन को मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 27 जनवरी को। और इसका थीम है ग्रह की खोज करके उसके भविष्य की रक्षा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में शहीद दिवस मुख्य रूप से 30 जनवरी को किसकी पुण्यतिथि पर मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महात्मा गांधी, और इनका जो समाधि स्थल है ये है राजघाट। और भारत में 23 मार्च को शहीद दिवस मनाया जाता है, इस दिन भी मनाया जाता है, जो भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु की शहीदी दिवस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय जेब्रा दिवस 2026 वन्य जीव संरक्षण के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए किस दिन को मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 31 जनवरी को। थैंक्स फॉर वॉचिंग।